राजस्थान के भीलवाड़ा में मौसम ने मचाया तांडव। तेज अंधड़ और तूफानी हवाएं इतनी जबरदस्त थी कि नेशनल हाईवे 158 पर बना जीवालिया टोल नाका ही उड़ गया, जहां लोहे का भारी भरकम शेड हवा में उड़ता हुआ सीधा जा गिरा एक वेन और ट्रोले पर। सौभाग्य से बड़ा हादसा टल गया, लेकिन वेन में बैठे एक यात्री को हल्की चोटें आई है। मौके पर अफरा तफरी मच गई। लोग दहशत और टोल स्टाफ भी जान बचाकर भागते नजर आए। चौंकाने वाली बात तो ये है कि टोल नाका महज 1 साल पहले ही बना था, फिर इतनी कमजोर कंस्ट्रक्शन क्यों? क्या लापरवाही हुई है? क्या नियमों की अनदेखी की गई? जब सवाल पूछे गए नेशनल हाईवे प्राधिकरण के प्रोजेक्ट मैनेजर राकेश कुमार से, तो उन्होंने चुप्पी साध दी। भीलवाड़ा के इस टोल हादसे ने एक बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है। क्या हमारी सुरक्षा सिर्फ कागजों पर ही है?